हेलो दोस्तों, कैसे हो सब। आज हम इस इन्वर्टर साइड बाय साइड को नॉर्मल कंप्रेशर लगा करके नॉर्मल करेंगे। जो इसके सारे फंक्शन है वो भी काम करेंगे, विद डिस्प्ले वगैरह सब काम करेंगे। बस कंप्रेशर चेंज होगा, सब चालू होंगे। तो वीडियो में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी हमारी देख करके, और क्या आपने सीखा इस वीडियो से। आज हम इसको नॉर्मल बनाएंगे, कंप्रेशर चेंज करेंगे, लेकिन सब कुछ इन्वर्टर की तरह ही काम करेगा, छोड़ करके कंप्रेसर सब डिस्प्ले वगैरह सब ऐसे ही चलेगी। ओके सर, वीडियो आने का इंतज़ार करें और 1 घंटे में आपको वीडियो हमारे ही चैनल पर देखने को मिलेगी, और हमारा चैनल सब्सक्राइब भी करें।